गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, टुडे आई विल टीच यू द न्यू टॉपिक दैट इज लिम्फोमा. सो स्टार्ट फ्रॉम द इंट्रोडक्शन. द लिम्फैटिक सिस्टम इंक्लूड द लिम्फ नोड्स, स्प्लीन, थाइमस ग्लैंड एंड बोन मैरो. लिम्फोमा कैन अफेक्ट ऑल दोज एरिया एज वेल एज द अदर ऑर्गन थ्रू आउट द बॉडी. एंड लिम्फोमा इज अ कैंसर ऑफ लिम्फैटिक सिस्टम. इट डेवलप्स इन लिम्फोसाइट विच आर अ टाइप ऑफ ब्लड सेल. एंड दी सेल हेल्प्स टू फाइट डिसीज इन द बॉडी एंड प्ले एन एसेंशियल रोल इन द बॉडी इम्यून डिफेंस. सो फर्स्टली द लिम्फोमा. Lymphoma, it is related to the lymphatic system, and lymphoma, it is defined as a cancer of the lymphatic system. And lymphatic system play an important role in our body to fight against the infection, to fight against any type of disease, and to provide the resistance against any type of infection in our body. Next one is definition. It is a cancer of lymphatic system and which is a part of the body germ fighting network. So overall it is a cancer of lymphatic system. Etiologies, certain virus can cause lymphoma like Epstein-Barr virus, that is EBV. Next one is HIV virus. If any person having weak immune system, then also there is chance of lymphoma. Inherited condition, sometime it is genetic. Next, certain drugs which is used after the drug organ transplantation, like if we give the immunosuppressant drugs just after the organ transplantation, so the immunosuppressive drug cause the low immunity or suppress the immune of that particular patient, and that's why there is a higher chance of getting lymphoma, means cancer of lymphatic system. Age is also one of the most factor. And next one is family history. So this is the etiological factor. Next one is types of lymphoma. So there are mainly two types. First one is Hodgkin's lymphoma, and second one is non-Hodgkin lymphoma. And both are further divided into many subtypes of lymphoma. So first one is Hodgkin's lymphoma. It is also called the Hodgkin's disease. And second one is non-Hodgkin's lymphoma. It is 3 times more common than the Hodgkin disease. And the types of non-Hodgkin's lymphoma are the types of non-Hodgkin lymphoma by the cells they affect, and if the cells are fast or slow growing, it forms in either the B cells or T cell of the immune system. Most NHL type affect the B cell. So overall, second type of lymphoma is more common than the first type of lymphoma, that is Hodgkin disease. So start from the first type, that is Hodgkin lymphoma. So Hodgkin lymphoma have 5 types. First is the Hodgkin lymphoma. It typically start in the B cell or immune cell, which is also known as the Reed-Sternberg cell. B सेल को हम एक और बोल एक चीज इसका नाम और भी एक नाम और भी है इसका रीड स्टर्नबर्ग सेल, दैट इज आर एस सेल. सो इट इज मेनली अकर्स इन द आर एस सेल, मीन्स इट इज मेनली स्टार्ट इन द बी सेल. एंड इट हैव 5 types, सॉरी इट हैव 6 types. फर्स्ट वन इज लिम्फोसाइट डिप्लीटेड हॉटकिन डिसीज. सेकेंड वन इज लिम्फोसाइट रिच हॉटकिन डिसीज. थर्ड मिक्स्ड सेलुलरिटी हॉटकिंग्स लिम्फोमा. फोर्थ वन इज नोड्युलर लिम्फोसाइट प्रीडोमिनेंट हॉटकिंग डिसीज. एंड फिफ्थ वन इज नोड्युलर स्क्लेरोसिस हॉटकिन लिम्फोमा. सो दीज ऑल आर द टाइप्स ऑफ हॉटकिंग लिम्फोमा. फर्स्ट वन इज लिम्फोसाइट डिप्लीटेड हॉटकिन डिसीज. इट इज मेनली अकर इन द पेशेंट विथ कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यून सिस्टम लाइक HIV. ऐसे पेशेंट या ऐसे पर्सन जिनका इम्यून सिस्टम लो है लाइक HIV पेशेंट, उनमें ये टाइप्स बहुत ही कॉमनली है. नेक्स्ट लिम्फोसाइट रिच हॉटकिन डिसीज. दिस टाइप ऑफ लिम्फोमा इज मोर कॉमन इन मेन, स्पेशली इन अर्ली स्टेज. द लिम्फोसाइट्स एंड बोथ बी सेल आर प्रेजेंट इन द डायग्नोस्टिक टेस्ट. नेक्स्ट वन इज मिक्स्ड सेलुलरिटी हॉटकिंस लिम्फोमा. इट कंटेन्स बोथ लिम्फोसाइट एंड बी सेल.
मतलब इसमें दोनों चीज़ें होती है, जब डायग्नोस्टिक टेस्ट करते हैं तो हमको इसमें एबनॉर्मल अमाउंट में लिम्फोसाइट्स भी मिलेंगे एंड आरएस सेल भी मिलेंगे एंड इट इज़ मोर प्रीवेलेंट इन ओल्डर एडल्ट मैन। अनदर इज नोड्यूलर लिम्फोसाइट प्रीडोमिनेंट हॉटकिन डिसीज, इट इज़ कैरेक्टराइज बाई द एबसेंस ऑफ आर सेल। ये जो टाइप्स है इसमें जो बी लिम्फोसाइट्स हैं वो बी सेल्स जो है वो प्रेजेंट नहीं होंगे एंड इट इज़ मोर कॉमन इन द पीपल बिटवीन द एज ऑफ 30 to 50 ईयर्स। लास्ट वन इज नोड्यूलर स्क्लेरोसिस हॉटकिन लिम्फोमा। सो हियर द वर्ड स्क्लेरोसिस दैट इज स्टीफनिंग और हार्डनिंग ऑफ ए टिश्यू और ऑर्गन। सो दिस टाइप इज मोर कॉमन एंड इट अकर्स इन 70% ऑफ ऑल टाइप ऑफ हॉटकिन केसेस एंड इट इज़ मोर कॉमन इन यंग एडल्ट देन एनी अदर ग्रुप एंड दिस टाइप अकर्स इन द लिम्फ नोड दैट कंटेन स्कार टिश्यू और स्क्लेरोसिस। ये ऐसे लिम्फ टिश्यू में होता है जहाँ पहले से ही स्कार फॉर्मेशन हुआ है या कोई ऐसा लिम्फ टिश्यू जिसमें पहले से ही हार्डनिंग या स्टीफनिंग हो गई है। सो दीज आर द टाइप्स ऑफ हॉटकिन लिम्फोमा। Now we will see the type of non-Hodgkin lymphoma, that is NHL. So there are also 7 types. First one is B-cell lymphoma, second one is T-cell lymphoma, that third one is Burkitt lymphoma, fourth one is follicular, fifth one is mantle cell lymphoma, sixth primary mediastinal B-cell lymphoma, and last one is small lymphocytic lymphoma. So first one is B-cell lymphoma. It is the most aggressive type. Aggressive means there is a higher proliferation and higher degree of abnormal growth of lymph tissue. So it is most aggressive and fast growing type of lymphoma and it comes from the abnormal B-cell in the blood. Next one is T-cell lymphoma. It is not as a common like the B-cell lymphoma, but the 50% of the all types of cases of non-Hodgkin lymphoma are the टी सेल लिम्फोमा। जो जितने भी टाइप्स के नॉन हॉटकिन लिम्फोमा होते हैं उसमें जो 15% चांसेस होते हैं, जो 15% पेशेंट होते हैं, दे हैव टी सेल लिम्फोमा। नेक्स्ट वन इज बर्किट लिम्फोमा। इट इज़ अ रेयर टाइप एंड इट इज़ ऑल्सो एग्रेसिव एंड मोस्ट कॉमन इन पीपल विद कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यून सिस्टम। नेक्स्ट वन इज फॉलिकुलर लिम्फोमा। इट इज स्टार्ट इन वाइट ब्लड सेल एंड मोस्ट कॉमन इन द ओल्डर। Next one is, and this is very slow growing lymphoma. Next one is mantle cell lymphoma. It is commonly diagnosed in later stage and in this the gastrointestinal tract and bone marrow is also involved. Next one is primary mediastinal B cell lymphoma. So first is, what is mediastinum? Mediastinum, that is space between the two lungs. So here the primary mediastinal B cell lymphoma, it primarily affect the women's in their age of 20 to 30. Another type of non-Hodgkin lymphoma, that is small lymphocytic lymphoma. It is also a type of slow growing lymphoma and it is mostly found in the lymph node. And last one is Waldenstrom macroglobinemia, that is lymphoplasmacystic lymphoma. It is most commonly affect the older and it is a subtype of LPL and it causes the abnormal production of antibody. So these all are the types. Now we will discuss one by one. So firstly we will discuss about the Hodgkin lymphoma. So definition, a neoplastic transformation of lymphocytic particularly in the lymph node. Neoplasm का मतलब क्या होता है? It is a abnormal mass of abnormal cell. मतलब किसी भी abnormal cell का कोई अगर हम mass ले लें, that is neoplasm. So it is a neoplastic transformation of lymphocyte. मतलब कि Hodgkin lymphoma में क्या होता है, जो normal lymphocytes है वो neoplasmic form में transform हो जाते हैं, यानी कि change हो जाते हैं. So it is a neoplastic transformation of lymphocytes particularly in the lymph node and it is characterized by the presence of Reed Steinberg cell or it is characterized by the presence of B cell.
एंड द हॉलमार्क ऑफ द डिसीज इज द प्रेजेंस ऑफ रीड स्टर्नबर्ग सेल. जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नॉर्मल लिम्फोसाइट भी है डायग्राम में और यहाँ पे रीड स्टर्नबर्ग सेल भी है. तो रीड स्टर्नबर्ग सेल है ये सबसे मेन फीचर्स है. जब भी हम डायग्नोसिस चेक करते हैं पेशेंट का तो हमको वहाँ पे बी सेल हमको प्रेजेंट दिखेंगे और उनमें एबनॉर्मल प्रोलिफरेशन रहेगा, एबनॉर्मल ग्रोथ होगा. रिस्क फैक्टर ऑफ हॉटकिन लिम्फोमा, फर्स्ट वन इज एज. सेक्स, इन सेक्स मेन आर मोर लाइकली कॉमन देन वुमेन. फैमिली हिस्ट्री, एनी इन्फेक्शियस डिसीज, इम्यूनोडिफिशियंसी इफ पेशेंट हैविंग एनी ऑलरेडी लो इम्यूनिटी और इफ पेशेंट हैविंग एनी टाइप ऑफ क्रॉनिक इलनेस लाइक कैंसर, HIV. सो दीज ऑल आर द रिस्क फैक्टर ऑफ हॉटकिन लिम्फोमा. नेक्स्ट वन इज पैथोफिजियोलॉजी. फर्स्ट लिम्फ नोड का ये जो मैंने आप पैथोफिजियोलॉजी यहाँ पे बनाया है, आपको ऐसे नहीं बनाना है, आपको एरो करके रे डायग्राम में बनाना है वन बाय वन. जैसे फर्स्ट लाइन जो आपने लिखी है, लिम्फ नोड कंटेंस बी एंड टी लिम्फोसाइट सेल फाउंड इन द लिम्फेसिस, देन आपको एरो करना है, उसके बाद ये सारी चीज़ें कंटिन्यू करनी है. सो फर्स्ट क्या होता है, जो लिम्फ नोड है उसमें बी सेल्स, बी लिम्फोसाइट्स भी होते हैं और टी लिम्फोसाइट्स भी होते हैं. ड्यू टू ऑल द एटियोलॉजिकल फैक्टर दे अफेक्ट द लिम्फ नोड अफेक्ट होने की वजह से क्या होता है, इन्फेक्शन फाइटिंग द बी सेल गेट म्यूटेटेड इन इट्स DNA. नॉर्मली क्या होता है, जब भी हमारी बॉडी में इन्फेक्शन होता है तो जो बी सेल्स हैं वो क्या करते हैं, बी सेल एंड टी सेल उस इन्फेक्शन के अगेंस्ट फाइट करते हैं. लेकिन यहाँ पे जो बी सेल है ऑलरेडी गेट म्यूटेटेड इन इट्स DNA, मतलब जो बी सेल्स में जो बी सेल को जो कमांड मिलता है उसका जो DNA है उसमें म्यूटेशन हो गया, यानी कि DNA की कोडिंग गलत हो गई है. इसकी वजह से म्यूटेशन होने की वजह से क्या होंगे, बी सेल बिना मैच्योर हुए कंटिन्यू रैपिडली बहुत ज़्यादा अमाउंट में ग्रोथ होने लगेंगे एंड दे कॉज द हेल्दी सेल टू डाई. इसकी वजह से जो हेल्दी सेल्स है उनकी डेथ होने लगेगी एंड एक्यूमुलेशन ऑफ लार्ज नंबर ऑफ ओवर साइज एबनॉर्मल बी सेल इन द लिम्फेटिक सिस्टम, जिसकी वजह से क्या होगा, बहुत सारे अमाउंट में बी सेल क्या एक्यूमुलेशन हो जाएगा लिम्फेटिक सिस्टम में एंड दैट कॉज ओवर क्राउडिंग ऑफ द एबनॉर्मल सेल एंड दैट फर्दर रिजल्ट इन स्वेलिंग ऑफ द लिम्फ नोड. उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल जो बी सेल बॉडी में बहुत ज़्यादा जिनका ग्रोथ हो गया उसकी वजह से लिम्फ नोड स्वेल्ड हो जाएंगे एंड दैट रिजल्ट इन द हॉटकिन लिम्फोमा. सो दिस इज द पैथोफिजियोलॉजी. क्लिनिकल प्रेजेंटेशन इंक्लूड फीवर, स्वेटिंग, वीकनेस, फैटिग, वेट लॉस, इचिंग स्किन, हेडेक, पेन इन बोन एंड जॉइंट्स. एंड द क्लिनिकल सिम्टम्स आर अकॉर्डिंग टू द लोकेशन एंड साइज ऑफ द अफेक्टेड लिम्फ नोड. कहाँ पे कौन सा लिम्फ नोड अफेक्टेड हुआ है, स्प्लीन अफेक्टेड हुआ है या कोई लिम्फ टिश्यू अफेक्टेड हुआ है, एक्जिला अफेक्ट हुई है, तो कौन सा लिम्फ नोड अफेक्ट हुआ है, कितना लिम्फ नोड अफेक्ट हुआ है, उसके बेस पे हमको पेशेंट में क्लिनिकल फीचर्स देखने को मिलेंगे. अदर क्लिनिकल फीचर्स लाइक इनलार्ज, पेनलेस, रबरी, नॉन इरिदमेटस. सो इरिदमेटस का मतलब होता है रेडनेस. सो नॉन इरिदमेटस यानी कि यहाँ पे आपको रेड नहीं दिखेगा. सो इट इज़ नॉन इरिदमेटस, रबरी, पेनलेस, इनलार्ज मीन्स बड़ा एंड नॉन टेंडर, मतलब नॉन टेंडरनेस मतलब छूने से आपको कड़ा महसूस नहीं होगा, रबर स्पंज लाइक आपको महसूस होगा. जब आप जो लिम्फ नोड जहाँ पे कैंसर है, जहाँ पे लिम्फ नोड स्वेल्ड हो गए हैं, अगर वो आप वहाँ पे टच करेंगे तो आपको वो इनलार्ज बड़ा मिलेगा. वहाँ पे पेनलेस मतलब पेशेंट को पेन फील नहीं होगा, रबर स्पंज लाइक होगा उसका अपियरेंस, मतलब प्रेस करने से प्रेस भी हो जाएगा एंड वहाँ पे रेडनेस नहीं होगी. मे बिकम पेनफुल आफ्टर ड्रिंकिंग एल्कोहल समटाइम. जो ओवर जो एल्कोहल ड्रिंक करते हैं ऐसे पेशेंट में वहाँ पे जो नोड्यूल्स है, जो लिम्फ नोड जो स्वेल्ड हैं, अगर हम उनको पालपेट करते हैं तो वो कुछ टाइम के लिए पेनफुल हो सकते हैं. पेशेंट में डेवलप बी सिम्टम दैट मीन सिम्टोमेटिक सिम्टम, मतलब पेशेंट को जिस पर्टिकुलर जगह पे, जिस पर्टिकुलर लिम्फ नोड में लिम्फेटिक कैंसर हुआ है, लिम्फोमा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग भी हमको उस पर्टिकुलर ऑर्गन से रिलेटेड भी हमको क्लिनिकल सिम्टम्स दिखाई दे सकते हैं. दैट इज कॉल्ड सिस्टमैटिक सिम्टम्स लाइक डायफोरेसिस दैट इज स्वेटिंग ड्यू टू एनी इफेक्ट ऑफ ड्रग और ड्यू टू एनी टाइप ऑफ कैंसर और डिसीज.
10% तक पेशेंट का वेट लॉस हो सकता है, पेशेंट हैविंग फीवर, 25% हैव बी सिम्टम। मैक्सिमम जो अगर 100% जो पेशेंट होते हैं हॉटकिन लिम्फोमा के, उसमें 25% पेशेंट हैं उनको चांसेस हैं कि उनको बी सिम्टम यानी कि सिस्टमैटिक सिम्टम्स होते हैं। पेरिटोनाइटिस इज मोर कॉमन, पेरिटोनाइटिस दैट इज ईचिंग। नेक्स्ट वन इज सर्वाइकल, सुप्राक्लेविकल एंड एक्जिलरी लिम्फ एडिनोपैथी आर मोस्ट कॉमन इनिशियल साइन ऑफ द डिसीज। इसमें हमको पेशेंट के सर्वाइकल लिम्फ नोड इनलार्ज मिलेंगे, सुप्राक्लेविकुलर लिम्फ नोड इनलार्ज मिलेंगे एंड एक्जिलरी जो लिम्फ नोड है वो इनलार्ज मिलेंगे। अदर क्लिनिकल प्रेजेंटेशन लाइक हिपैटो स्प्लिनोमिगैली, पेशेंट का जो लीवर है और स्प्लिन है वो इनलार्ज हो जाएगा। कफ, ब्रीदिंग डिफिकल्टी, हाइपोक्सिया, प्लूरल एंड पेरिकार्डियल इफ्यूजन, एक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूड इन द प्लूरल कैविटी, हिपैटो सेलुलर डिसफंक्शन, जो पेशेंट का जो लीवर है उसका फंक्शन डिक्रीज हो जाएगा। एंड बोन मैरो इनफिल्ट्रेशन, बोन मैरो में बहुत इनफिल्ट्रेशन क्यों होगा, क्योंकि बहुत ही एक्सेस अमाउंट में लिम्फोसाइट्स क्या होंगे, जो लिम्फोसाइट्स है उनका बहुत ज़्यादा एक्यूमुलेशन हो जाएगा, लिम्फ टिश्यू का बहुत ज़्यादा एक्यूमुलेशन हो जाएगा। लाइक इन केस ऑफ एनीमिया, न्यूट्रोपेनिया दैट इज डिक्रीज न्यूट्रोफिल्स एंड थ्रोम्बोसाइटोपेनिया दैट इज डिक्रीज प्लेटलेट्स। नेक्स्ट वन इज डिसीज बिलो द डायफ्राम इज रेयर ओनली इन 3%। मैक्सिमम जो हॉटकिन लिम्फोमा के जो केसेस होते हैं उसमें डायफ्राम से नीचे के जो बॉडी पार्ट्स हैं वहाँ में उसके नीचे का कोई भी सिम्टम्स हमको मैक्सिमम देखने को नहीं मिलता है। 3% ही केसेस ऐसे होते हैं जिसमें हमको हॉटकिन लिम्फोमा के केस में पेशेंट की बॉडी में सिस्टमैटिक जो सिम्टम्स हैं वो हमको डायफ्राम से नीचे कोई भी सिम्टोमेटिक अदर सिस्टम से रिलेटेड सिम्टम्स हमको देखने को मिलेगा। एंड इन इमरजेंसी में क्या हो सकता है, क्या क्या चीज़ें दिखाई दे सकती है, लाइक इन्फेक्शन, SVC ऑब्स्ट्रक्शन दैट इज सुपीरियर वेना कावा ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है विच कॉज फेशियल एडिमा बिकॉज ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर एंड इंक्रीज JVP जुगुलर वेन प्रेशर एंड डिसिप्निया। सो दीज ऑल आर द क्लिनिकल प्रेजेंटेशन। द सिस्टेमिक सिम्टम दैट इज बी सिम्टम इन दिस दिस इज इम्पॉर्टेंट इन डायग्नोस द स्टेजेस ऑफ लिम्फेटिक कैंसर। इन दिस केस अनएक्सप्लेन्ड फीवर समटाइम मोर देन 39 degrees Celsius, वेट लॉस मोर देन 10% एंड ड्रेंचिंग नाइट स्वेट दैट इज डायफोरेसिस, दिस इज द स्वेटिंग ड्यू टू इफेक्ट ऑफ एनी ड्रग और ड्यू टू एनी डिसीज। अदर इम्यून सिस्टम एबनॉर्मेलिटी लाइक एलर्जी टू डिलेड द हाइपर सेंसिटिविटी स्किन टेस्ट, एबनॉर्मल सेलुलर इम्यून रिस्पॉन्स, डिक्रीज CD4 सेल काउंट इज डिक्रीज्ड एंड रिड्यूस द नेचुरल किलर सेल साइटोटॉक्सिटी। जो हमारी बॉडी में नेचुरल सेल किलर होते हैं जो कि किसी भी ऐसी चीज़ें जो कि सेल के लिए टॉक्सिक है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, तो यहाँ पे क्या है, नेचुरल किलर सेल्स हमारी बॉडी में कम हो जाते हैं। अदर क्लिनिकल प्रेजेंटेशन लाइक इनलार्जमेंट इन स्प्लीन, लीवर, बोन मैरो, लंग एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम। सो दिस इज़ द डायग्राम ऑफ सर्वाइकल लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट। यहाँ पे आप बहुत सारे पिक्चर्स हैं, सब में आप देख सकते हैं कि पेशेंट का लिम्फ नोड जो है सर्वाइकल इनलार्ज हो गया है। नेक्स्ट इज नॉन हॉटकिन लिम्फोमा। सो डेफिनेशन, इट इज़ द नियोप्लास्टिक ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ आइदर बी सेल और टी सेल ऑफ लिम्फेटिक सेल। इसमें भी सेम थिंग है, इसमें भी क्या है, नियोप्लाज्मिक ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है आइदर बी सेल और टी सेल, दोनों में से किसी भी सेल का नियोप्लास्टिक ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है, यानी कि नॉर्मल बी और टी सेल नियोप्लाज्म यानी कि कैंसर सेल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। इन विच द हिस्टोजेनिक सोर्स ऑफ विच आर द सेल ऑफ लिम्फॉइड जर्म हीमेटोपोइसिस एंड इट कॉज द एक्यूमुलेशन ऑफ नियोप्लास्टिक सेल बोथ इन द लिम्फ नोड एज वेल एज मोर ऑफन डिफ्यूजली इन एक्स्ट्रा लिम्फेटिक ऑर्गन। जैसे कि हमने जो हॉटकिन लिम्फोमा पढ़ा उसमें क्या है कि जितने भी लिम्फॉइड टिश्यू हैं और लिम्फेटिक सिस्टम है बस उसी में लिम्फेटिक कैंसर होता है, लेकिन नॉन हॉटकिन लिम्फोमा में क्या है कि सबसे पहले लिम्फेटिक सिस्टम या लिम्फेटिक टिश्यू में तो होगा ही, उसके साथ ही साथ जो अदर ऑर्गन्स है जो कि लिम्फेटिक टिश्यू का पार्ट नहीं है या जो लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट नहीं है उनमें भी हमको कैंसर देखने को मिलेगा। रिस्क फैक्टर आर सेम लाइक द हॉटकिन लिम्फोमा, इम्यूनोडेफिशिएंसी, ऑटो इम्यून डिसीज, इन्फेक्शन, ब्रेस्ट इम्प्लांट,
अदर ऑर्गन इम्प्लांट, किसी भी तरह का ऑर्गन इम्प्लांट हुआ है, पेशेंट को पहले से इन्फेक्शन है, ऑटो इम्यून डिसीज। ऑटो इम्यून डिसीज में क्या होता है, पेशेंट की बॉडी खुद के ही ओन सेल्स को डिस्ट्रॉय करने लगती है। एंड इम्यूनो डेफिशिएंसी, पेशेंट को पहले से किसी भी तरह का क्रॉनिक इलनेस HIV है या पेशेंट किसी भी तरह का इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग ले रहा है तो ऑलरेडी उसके इम्यून सिस्टम सप्रेस हो गए हैं, तो उसको और ज़्यादा चांसेस है कि पेशेंट को लिम्फोमा हो सकता है, दैट इज कैंसर ऑफ द लिम्फेटिक सिस्टम। अदर रिस्क फैक्टर लाइक एज, सेक्स, एथनिसिटी, केमिकल रेडिएशन रेडिएशन एक्सपोजर ऑल्सो कॉज द कैंसर ऑफ लिम्फॉइड टिश्यू। एंड बॉडी साइज, समटाइम ओबेसिटी कैन ऑल्सो कॉज द लिम्फॉइड लिम्फोमा। पैथोफिजियोलॉजी ऑफ नॉन हॉटकिन लिम्फोमा, सो इन द पैथोफिजियोलॉजी देयर आर वेरियस टाइप ऑफ इटियोलॉजिकल फैक्टर लाइक इन्वायरमेंटल फैक्टर लाइक रेडिएशन, केमिकल एक्सपोजर लाइक वायरस एंड बैक्टीरिया, जेनेटिक, समटाइम जेनेटिक कॉज, एंड समटाइम इफ पेशेंट ऑलरेडी हैव ऑन इम्यूनो सप्रेसिव थेरेपी और टेकिंग एनी इम्यूनो सप्रेसेंट ड्रग्स, सो ऑल दिस कॉज द जीनोम डैमेज एंड देयर इज म्यूटेशन विच अफेक्ट द सेल साइकिल रेगुलेशन। तो जिसकी वजह से ओवरऑल क्या होता है, जीनोम डैमेज का मतलब यहाँ पे ये है कि जो बी सेल्स और टी सेल है उनका जो नॉर्मल एक फंक्शन होता है उनके डीएनए में डिफेक्ट आ जाता है, म्यूटेशन हो जाता है, इसकी वजह से सेल साइकिल एबनॉर्मली रेगुलेट होने लगती है, दैट कॉज द मोनोक्लोनल प्रोलिफिलेशन ऑफ लिम्फॉइड सेल, जिसकी वजह से क्या होते हैं, बहुत सारे लिम्फॉइड सेल्स के सेम टाइप दिखने वाले क्लोन्स बन जाते हैं एबनॉर्मल अमाउंट में। मैक्सिमम जो बी सेल्स होते हैं 85% चांसेस होते हैं कि उनके क्लोन्स बन जाते हैं, एंड टी सेल्स के क्लोन्स 50% चांसेस होते हैं कि टी सेल के क्लोन्स बनते हैं एंड अनदर नेचुरल किलर सेल। तो बॉडी में यहाँ पे क्या होते हैं, जो हमारे बी सेल और टी सेल हैं दोनों के क्लोन्स यानी कि सेम उसकी जैसे दिखने वाले सेल्स बन जाते हैं, और जिसकी वजह से बॉडी क्या होती है, बॉडी को ये लगता है कि जो रियल में जो बी सेल और टी सेल है उनको वो डिस्ट्रॉय करने लगती है, और जो उसके क्लोन्स है जो कि एक्चुअल बी और टी सेल नहीं है वो ऑलरेडी कैंसरस सेल रहते हैं और वो हमारी बॉडी को डैमेज करते हैं। एंड दैट सेल एक्यूमुलेट इन द लिम्फॉइड टिश्यू, और ये सारे एबनॉर्मल जो क्लोन्स वाले जो सेल हैं वो हमारे ब्लड में, स्प्लीन में, लिम्फ नोड में, म्यूकोसा में, सभी जगह पे एक्यूमुलेट यानी कि कलेक्ट हो जाते हैं, एंड दैट स्प्रेड इन डिसऑर्डरली वे, और वो सभी बॉडी पार्ट में किसी भी वे में स्प्रेड होने लगते हैं, एंड दैट कॉज द मेटास्टेसिस टू एक्स्ट्रा नोडल टिश्यू। मेटास्टेसिस का मतलब होता है दो तरीके यहाँ पे होते हैं कैंसर, एक बिनाइन एक मेटास्टेटिक। बिनाइन में क्या है, कैंसर किसी एक लोकल पार्ट में रहता है, वो अदर बॉडी पार्ट में स्प्रेड नहीं होता है। मेटास्टेसिस का मतलब क्या है, किसी एक बॉडी पार्ट में कैंसर होने के बाद वो अदर बॉडी पार्ट को भी अफेक्ट करता है और वहाँ पे भी कैंसर स्प्रेड करता है। तो जो नॉन हॉटकिन लिम्फोमा है, इट इज़ ए मेटास्टेटिक फॉर्म ऑफ द लिम्फेटिक सिस्टम कैंसर, मतलब लिम्फोमा का ये स्प्रेड होने वाला कैंसर का टाइप है, दैट इज नॉन हॉटकिन लिम्फोमा। सो मेटास्टेसिस टू एक्स्ट्रा नोडल टिश्यू मतलब जो लिम्फ नोड्स नहीं, जो लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट नहीं है, जो लिम्फ नोड नहीं है वहाँ पे भी कैंसर होना स्टार्ट हो जाता है। सो दिस इज द पैथोफिजियोलॉजी। क्लिनिकल प्रेजेंटेशन आर सेम लाइक द हॉटकिन लिम्फोमा, लाइक इन द बर्किट लिम्फोमा देयर इज द मेन क्लिनिकल फीचर एब्डोमिनल ट्यूमर, हेड एंड नेक डिसीज, इन्वॉल्वमेंट ऑफ बोन मैरो एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इन केस ऑफ लिम्फोब्लास्टिंग लिम्फोमा दैट इज इंट्राथोरेसिक एंड मीडिया स्टीनियल सुप्रा डायफ्रोगमेटिक मास, इन्वॉल्वमेंट ऑफ बोन मैरो एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इन केस ऑफ डिफ्यूज लार्ज बी सेल लिम्फोमा देयर इज एब्डोमिनल मास इज प्रेजेंट, मीडिया स्टीनियल मास इज प्रेजेंट, एंड इन केस ऑफ एनाप्लास्टिक लार्ज सेल लिम्फोमा देयर इज प्राइमरी क्यूटेनियस मैनिफेस्टेशन, सिस्टमैटिक डिसीज लाइक फीवर, वेट लॉस एंड डिसमिनेशन ऑफ द लीवर, डिसमिनेशन टू द लीवर, स्प्लीन, लंग एंड मीडिया स्टीनियम एंड स्किन। डिसमिनेशन का मतलब होता है स्प्रेड होना। तो ये जो क्लिनिकल प्रेजेंटेशन मैंने बताया, मतलब अलग अलग टाइप्स में आपको बॉडी में अलग अलग जगह पे आपको लिम्फेटिक सिस्टम का जो कैंसर है वो आपको स्प्रेड होता हुआ दिखाई देगा। जैसे कि मैंने पहले वाले में बताया बर्किट लिम्फोमा में एब्डोमिनल ट्यूमर, मतलब एब्डोमन में भी हो सकता है,
हेड एंड नेक भी इसमें इन्वॉल्व है, इसमें बोन मैरो भी इन्वॉल्व है एंड सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी इन्वॉल्व है। तो ऐसे ही सभी के क्लिनिकल प्रेजेंटेशन ये दिए हुए हैं। ये कंपैरिजन है हॉटकिन वर्सेस नॉन हॉटकिन। नेक्स्ट वन इज स्टेजेस। स्टेजेस फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। सो सबसे फर्स्ट क्या है, कैंसर इज इन अ वन लिम्फ नोड और वन ऑर्गन। एक लिम्फ नोड में होगा, फिर टू लिम्फ नोड में होगा, फिर मल्टीपल में होगा, उसके बाद अदर बॉडी के पार्ट्स में भी होने लगेगा। दैट इज स्टेजेस 1-4। नेक्स्ट वन इज डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन, बोन मैरो एस्पिरेशन। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द बोन मैरो एस्पिरेशन, हिस्ट्री टेकिंग, फिजिकल एग्जामिनेशन, लिम्फ नोड बायोप्सी टू रिमूव द ऑल पार्ट ऑफ द लिम्फ नोड, ब्लड टेस्ट, इमेजिंग टेस्ट, स्पाइनल टैप टू टेस्ट द स्पाइनल फ्लूड। एंड नेक्स्ट वन इज ट्रीटमेंट। इन द ट्रीटमेंट द कीमोथेरेपी ड्रग इज यूज टू ट्रीट द लिम्फोमा। इन दिस फर्स्टली वी विल ड्रग दैट इज MOPP, दिस इज द मस्टार्जन, ऑनकोविन, प्रिडनिसोन एंड प्रोकार्बाजिन। एंड विद दिस वी हैव गिव द कॉम्बिनेशन ऑफ कीमोथेरेपी दैट इज ABVD, एड्रियामाइसिन, ब्लियोमाइसिन, विनब्लास्टिन एंड डीकार्बाजिन। सो दिस इज द टू कॉम्बिनेशन ऑफ कीमोथेरेपी। नेक्स्ट वन इज रेडिएशन थेरेपी, इट ऑल्सो यूज टू ऑल्सो यूजेस हाई पावर बीम ऑफ एनर्जी टू डिस्ट्रॉय द कैंसर सेल। नेक्स्ट वन इज बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन इन टाइम ऑफ एनीमिया एंड थैलेसीमिया। बायोलॉजिक थेरेपी टू प्रोवाइड अ पर्टिकुलर ड्रग दैट अटैक ऑन द इम्यून सिस्टम टू डिस्ट्रॉय द कैंसर सेल, सॉरी दैट स्टिमुलेट द इम्यून सिस्टम टू डिस्ट्रॉय द कैंसर सेल। एंटीबायोटिक थेरेपी, रेडियो इम्यूनोथेरेपी, दिस डिलीवर द हाई पावर रेडियो एक्टिव डोज डायरेक्टली इन टू द कैंसर सेल्स एंड डू डिस्ट्रॉय द मोनोक्लोनल सेल। स्टेम सेल ट्रांसप्लांटेशन, स्टेरॉइड सर्जरी, अ सर्जरी टू रिमूव द इनलार्ज स्प्लीन, टू रिमूव द इनलार्ज लीवर। सो दिस सर्जरी इज परफॉर्म इन केस ऑफ इफ स्प्लीन और लीवर बिकम इनलार्ज। कॉम्प्लिकेशन आर इन्फेक्शन, म्यूकोसाइटोसिस, इट इज द अल्सरेशन ऑफ इंटेस्टाइन, पैनसाइटोपिनिया दैट इज डिक्रीज ब्लड सेल प्रोडक्शन, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस, पुअर न्यूट्रिशन, ग्रोथ बिकम रिटार्डेड, कार्डियक टॉक्सिसिटी, गोनेडल टॉक्सिसिटी दैट इज द साइड इफेक्ट ऑफ द कैंसर ट्रीटमेंट विच कैन कॉज डैमेज टू द हार्ट मसल दैट इज कार्डियक टॉक्सिसिटी एंड समटाइम इट कॉज डिक्रीज फर्टिलिटी दैट इज डिक्रीज द कैपेसिटी टू रिप्रोडक्शन एंड समटाइम्स सेकेंडरी मैलिग्नेंसी। सेकेंडरी मैलिग्नेंसी मीन्स हियर द चांस ऑफ स्प्रेड ऑफ कैंसर टू द स्प्रेड ऑफ कैंसर आउटसाइड द लिम्फेटिक सिस्टम। नेक्स्ट वन इज नर्सिंग डायग्नोसिस। आई विल टेल ओनली द नर्सिंग डायग्नोसिस। सो फर्स्ट इज इनइफेक्टिव एयरवे क्लियरेंस रिलेटेड टू फिजिकल ऑब्स्ट्रक्शन बाय ट्यूमर एज एविडेंस बाय शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ एंड कफ। नेक्स्ट इज हाइपरथर्मिया रिलेटेड टू सप्रेस्ड द इम्यून सिस्टम एविडेंस बाय फीवर ओवर 38 डिग्री सेल्सियस एज ए नाइट स्वेट एंड फैटिंग। थर्ड नर्सिंग डायग्नोसिस इम्पेयर्ड कम्फर्ट, प्यूरिटिस रिलेटेड टू इन्फ्लामेशन इन टिश्यू एज एविडेंस बाय इचिंग। एंड लास्ट वन इज क्रॉनिक पेन रिलेटेड टू प्रेजेंस ऑफ ट्यूमर एविडेंस बाय चेस्ट पेन। सो दीज आर द नर्सिंग डायग्नोसिस फॉर द पेशेंट विथ लिम्फोमा। थैंक यू।